आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं दोस्तों, अगर आपके मोबाइल का स्पीकर यहाँ पे आवाज नहीं दे रहा है तो आप लोग को क्या करना है। ठीक है, तो जी हाँ दोस्तों, आप लोग को 3 स्टेप बताऊंगा। आप लोग को 3 स्टेप करना है। आप लोग को चेक करना है आपका मोबाइल में किस कारण से आपका मोबाइल में स्पीकर में आवाज नहीं आ रहा है। ठीक है, यानी कि ऑडियो आप लोग को नहीं सुनाई दे रहा है। तो दोस्तों आप लोग को चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आप अपना मोबाइल का ऊपर साइड यहाँ पे नेटवर्क ऑन करते हैं, वहां पे आप लोग को स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आप लोग को चेक करना है। ठीक है, जैसे दोस्तों आप लोग यहाँ पे देखने को मिल जाएगा साइलेंट मोड। ठीक है, तो अगर आपके पास ये ऑन रहता है तो इससे आपका मोबाइल साइलेंट हो जाता है। ठीक है, इसको आप लोग को यहाँ पे चेक करना है। अगर ये आपको इनेबल है तो दोस्तों आपको कॉल भी आएगा तभी आप लोग को पता नहीं लगेगा, तो इसको आप लोग ऑफ कर दीजिएगा। ठीक है, फर्स्ट नंबर ये है दोस्तों, इसको आप लोग चेक करने के बाद स्टेप बाय नंबर 2 है कि आप अपना मोबाइल का सेटिंग को ओपन करिएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जहाँ पर भी आपका मोबाइल का सेटिंग होगा आप लोग को सिंपल से एक बार टाइप करके ओपन कर लेना है। और दोस्तों देन ओपन करने के बाद आप लोग को यहाँ पे नीचे से स्क्रॉल कर देना है और दोस्तों यहीं पे आप लोग देखने को मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन। ठीक है, तो जस्ट आप लोग को यहाँ पर एक बार आप लोग को टाइप कर देना है और जस्ट आप लोग क्लिक कीजिएगा दोस्तों, तब आप लोग को इस प्रकार से ऑप्शन खुल के आएगा इंटरफेस। और दोस्तों यहाँ पर आप लोग को चेक कर लेना है कि आपको किसी की प्राइस यहाँ पे देखिए कम बेसी है तो इसको आप लोग को पूरा करना है। जैसे यहाँ पे रिक्वायरमेंट कम था, इस तरह से दोस्तों आप लोग को कम बेसी होगा, इसको आप लोग को पूरा कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग को यहीं पे देखने को मिल जाएगा, ये रहा दोस्तों आप लोग को दूसरा ट्रिक। ठीक है, और तीसरा ट्रिक क्या है दोस्तों, मैं आप लोग को आगे बढ़ने से आप पहले आप लोग से छोटे से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एक लाइक कर दिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप लोग को देखने को मिल जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब मोड। ठीक है, वो आप लोग को यहाँ पे अगर नीचे साइड आपको मिलता है तो यहाँ पर भी आप लोग जा सकते हैं, और नहीं मिलता है दोस्तों मैं ट्रिक आप लोग को बताता हूँ। आप लोग को फिर से यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन पे आ जाना है और यहाँ पे आप लोग देखने को मिल जाएगा, नीचे से स्क्रॉल कीजिएगा तो आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग क्लिक कर दीजिएगा और दोस्तों यहाँ पे आप लोग को देखिए, इसको अगर अनेबल करते हैं तो दोस्तों आपके पास कॉल आएगा या फिर ऑडियो होगा तो आप लोग यहाँ पे प्ले नहीं होगा, आपका रिंगटोन यहाँ पे नहीं बजेगा। ठीक है, तो इसको आप प्ले करने ऑन करने से यही होता है दोस्तों। इसको ऑन तभी किया जाता है, रात में किया जाता है दोस्तों, जो कि आप लोग को नींद में रहते हैं और आप लोग को डिस्टर्ब नहीं चाहिए, उसके कारण से वो करा जाता है। यहाँ पर भी आप लोग कर सकते हैं नोटिफिकेशन से, यहाँ पे आप लोग लाइव दे सकते हैं, यहाँ पे दिख रहा है डू नॉट डिस्टर्ब। ठीक है, यहाँ भी आप लोग कर सकते हैं। आई होप वीडियो पसंद है, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और दोस्तों आप लोग को अगर फिर भी नहीं आता है तो आप लोग को जाना है मोबाइल रिपेयरिंग में और अपना यहाँ पे स्पीकर को साफ कर लेना है तो आप लोग को वॉइस आने लगेगा। ठीक है।